एक हरे भरे जंगल में हवा, पानी और पेड़ एक दूसरे के साथ गहरे रिश्ते में जुड़े हुए थे। हवा पेड़ों की शाखाओं से गुजरती उन्हें ताजगी और जीवन देती। हवा के बहते बादल और पेड़ों की पत्तियां न पानी झरनों से बहकर पेड़ों की जड़ों को पोषण देता और पेड़ पानी को साफ रखते। बहता हुआ पानी पेड़ों की जड़ें। इस तरह हवा, पानी और पेड़ मिलकर प्रकृति का सुंदर संतुलन बनाए रखते हैं और इसी में छुपी है प्रकृति की असली खूबसूरती।